हेलो बच्चों, आज हम क्लास थर्ड में भाषा माधुरी में पार्ट 3 हाथी और चिड़िया पढ़ेंगे। ये कहानी हाथी और चिड़िया के बारे में है। एक हाथी और एक चिड़िया में झगड़ा हो गया। हुआ यूँ कि एक दिन चिड़िया अपने लिए एक नया घोंसला बना रही थी। चिड़िया अपना घोंसला बनाने के लिए यहाँ वहाँ से तिनके इकट्ठे कर रही थी। वह एक बार में एक ही तिनका उठा पाती थी। वह तिनका पकड़ती, उड़ती और पेड़ की डाली पर रख आती। उसे बार बार ये करते देख हाथी को हंसी आ गई। वह चिड़िया पर हंसता हुआ बोला, बेचारी इतनी छोटी, इतनी कमज़ोर है कि एक से ज़्यादा तिनका उठा ही नहीं पाती। मुझे यदि ऐसे तिनके उठाने पड़े तो मैं हज़ारों लाखों तिनके एक बार में उठा सकता हूँ। घोंसला बनाने के लिए चिड़िया ने धरती पर गिरा पत्ता उठाना चाहा। पत्ता कुछ बड़ा था, उससे उठ ही नहीं रहा था। बार बार उसके मुंह से पत्ता जमीन पर गिर जाता। यह देखकर तो हाथी को खूब हंसी आई। हंसते हंसते बोला, कुदरत ने तुम्हें बनाने में खूब कंजूसी दिखाई है। एक पत्ता तक तुमसे नहीं उठता है। मैं चाहूँ तो इस पूरे पेड़ को उखाड़ कर उठा सकता हूँ। क्या तुम ऐसा कर सकती हो? चिड़िया ने कहा, मैं ऐसा क्यों करूँगी? यदि पेड़ को उखाड़ा जाए तो उस पर रहने वाले कितने ही पक्षियों के घर उजड़ जाएंगे। एक पेड़ को बनने में कम से कम 10 वर्ष लग जाते हैं। चिड़िया की ऐसी बात सुनकर हाथी को और गुस्सा आ गया। वह बोला, चिड़िया की बच्ची, तुम बहुत ज़्यादा चींची करती हो। तुमने तिनके और पत्ते उठाकर मेरे सामने अपनी ताकत दिखाई है। अब मैं भी अपनी ताकत दिखाऊंगा। ये कहकर हाथी ने एक पेड़ के तने पर अपनी सूंड लपेटी और उसे उखाड़ने लगा। चिड़िया ना ना करती रही, पर हाथी पेड़ को उखाड़कर ही माना। पेड़ पर बने पक्षियों के घोंसले नीचे गिरने लगे। वहाँ पक्षियों की चीखें सुनाई देने लगी। हाथी ने यही बस नहीं की, उसने पेड़ को अपनी पीठ पर टिकाया और यहाँ वहाँ घूमने लगा। ये देखकर चिड़िया ने दुख के मारे अपनी आंखें बंद कर ली। पर वहाँ पर एक आदमी भी था। आदमी ने अपनी आंखें बंद नहीं की थी। वह हाथी की ताकत को देखकर पहले तो हैरान हुआ, फिर उसकी ताकत का उपयोग सोचकर प्रसन्न हो गया। अब आदमी ने और भी कई हाथियों को वश में किया और उन्हें सामान ढोने के काम पर लगा दिया। सभी हाथी उस पहले वाले हाथी पर नाराज़ होने लगे। पहला हाथी बोला, मुझे भी इसका अफसोस है। अगर मैंने अपनी ताकत नहीं दिखाई होती तो मेरी तरह सभी हाथियों को आज सामान ढोना नहीं पड़ता। मैंने व्यर्थ में अपनी ताकत दिखाकर अपना ही नुकसान किया। तो बच्चों, इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें अपनी ताकत का प्रयोग गलत जगह नहीं करना चाहिए, नहीं तो हाथी की तरह हमें भी पछताना पड़ सकता है। हमें अपनी ताकत का प्रयोग सही जगह पर और सही व्यक्ति के लिए करना चाहिए। अगर हम बेवजह अपनी ताकत का प्रयोग करेंगे तो हम भी हाथी की तरह मुसीबत के अंदर फंस सकते हैं।